अच्छी लग रही हो। सच में बहुत बहुत शुक्रिया। कमाल है, क्या बात है। मिस्टर इशिज़ाका कितनी सफाई से झूठ बोल लेते हैं। हे शिनचान, तुम अपने काम से काम क्यों नहीं रखते? देखिए, ये डाइविंग सूट पहनकर आपको समुद्र में जाना होगा। और आपके बच्चों का ध्यान मैं रख लूंगा। अब तो मुझे भी काफी अजीब लग रहा है। मिस्टर नोहारा, आप भी थक गए होंगे, थोड़ी देर आप भी आराम कर लीजिए। हाँ सही कहा। हिमावारी को आप मुझे दे दीजिए। ठीक है। चलो हम दोनों मिलकर खूब मजे करेंगे। हिमावारी, लगता है तुम मुझे अपनी मौत